बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टिप्स इन उर्दू में आपकी बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और मैं आपको नज़ले ज़ुकाम खांसी के बारे में बता रही हूँ, जो कि बहुत ही तकलीफ़ दह बीमारी है ये भी। और नज़ला ज़ुकाम जो है हर बंदे को गर्मी की वजह से या सर्दी की वजह से भी हो जाता है। और खांसी जो है, जो आप खट्टी चीज़ें खा लेते हैं उससे भी खांसी बहुत ज़्यादा शिद्दत से हो जाती है। और खट्टी चीज़ें खाने के बाद जब हम पानी पी लेते हैं तो उससे हमारा गला भी ख़राब हो जाता है। और बहुत सी ऐसी तकलीफ़ें हैं जिसकी वजह से सर दर्द हो जाता है, हमारे सीने में दर्द हो जाता है खांसी करने से, हमारे पेट में दर्द हो जाता है खांसी करने से। और नज़ला ज़ुकाम की वजह से सर में दर्द और हमारा पानी की तरह नाक बहता है, जिसकी वजह से हम बहुत परेशान होते हैं, एलर्जी हो जाती है और हम काम नहीं कर पाते। इसलिए मैं आपको जो नुस्खा बता रही हूँ वो नहायत ही आसान है और आपके घर में मौजूद होंगी चीज़ें सब। और आपने क्या करना है, काली मिर्च लेनी है 1 चम्मच। जैसे किसी को मरीज़ को आपके घर में नज़ला ज़ुकाम हो, खांसी हो, तो आपने उसी वक्त काली मिर्च लेनी है जो हम रोज़मर्रा इस्तेमाल में लेते हैं, काली मिर्च। और आपने 1 चम्मच काली मिर्च लेनी है। लौंग लेनी है अपने 1 चम्मच, वो भी हमारे गर्म मसाले में इस्तेमाल होती है। और मुलट्ठी जो है वो आप घर में होती है घर में। और आपने क्या करना, 2 चम्मच मुलट्ठी के पाउडर बने हुए लेने हैं और आपने इनको तीनों चीज़ों का पाउडर बनाना है, काली मिर्च का, लौंग का, मुलट्ठी का। 2 चम्मच आपने मुलट्ठी लेके इनका पाउडर बना के अपने शहद में मिलाकर खाने से पहले या खाने के बाद आपने मरीज़ को देने हैं। आपने जब ये शहद में मिलाकर देंगे तो आपको बहुत मरीज़ को अच्छा लगेगा खाने में। और आपकी खांसी, नज़ला ज़ुकाम, मरीज़ का जो भी नज़ला ज़ुकाम होगा और तकलीफ़ें दूसरी होंगी, सर दर्द, ये सब बीमारी जो है जाती रहेगी। और ये नहायत ही आज़मूदा नुस्खा है और फ़ायदेमंद है, बहुत से मरीज़ों को इससे शफ़ा हुई है। और मैं चाहती हूँ कि आप भी इस्तेमाल करें। ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, शहद में मिलाकर खाने से पहले या खाने के बाद, जैसे आपका दिल चाहे आप ये दवाई इस्तेमाल करें और मरीज़ को नज़ला ज़ुकाम और खांसी से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। और मेरी दुआएं आपके साथ है। आप अपनी बाजी परवीन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।